अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अब कटाना आज़ाद रियासत जम्मू व कश्मीर से आपसे मुखातब हूँ। इस वक्त मौजूद हूँ सehore khuiratta आज़ाद कश्मीर। sehore khuiratta आज़ाद कश्मीर में बहुत तेज़ बारिश लगी हुई है और आपको बारिश के मनाज़र दिखाऊँगा। तो सबसे पहले जितने भी नाजरीन हैं दुनिया भर में हमें देख रहे हैं, सबको जुम्मा मुबारक हो। और बारिश का जो सिलसिला जारी है, तकरीबन 3 दिन के बाद बारिश दोबारा शुरू हो गई है और नमाज जुम्मा अदा करने के बाद बारिश का सिलसिला जारी है। चेक करें कितनी तेज़ बारिश लगी हुई है और मज़ीद भी आपको बारिश के मनाज़र दिखाऊंगा। चलते हैं बाज़ार की तरफ और आपको बारिश के मनाज़र दिखाऊंगा। तो आज़ाद कश्मीर में मकई कटाई का अमल भी शुरू है। चेक करें ज़रा, जो मकई कटाई का काम है वो भी शुरू है और उसके बाद घास कटाई का भी काम शुरू होगा और ये भी सारे सीन आपको दिखाऊंगा। और इस तरह देखें, ये बारिश इतनी तेज़ लगी हुई है। मज़ीद नीचे चलते हैं और बाज़ार की तरफ और आपको बाज़ार के मुकम्मल मनाज़र दिखाऊंगा। तो जी नाज़रीन, मकई कटाई का काम जारी है आज़ाद कश्मीर में और इसकी अलग वीडियो बनाऊंगा, उसमें मुकम्मल तफसील मिलेगी। ये चेक करें कि ये इन्होंने काट दी है और आज ही बारिश हो गई है। और जब मकई काट दें तो बारिश हो तो उसके बाद वो मसला होता है इसको खड़ा करना, सुखाना। और बिहार की तरफ देखें कितनी तेज़ बारिश लगी हुई है। जी नाजरीन, माशाल्लाह चेक करें आप sehore का व्यू और हल्की हल्की बारिश भी लगी हुई है। मज़ीद चलते हैं बाज़ार की तरफ और आपको बाज़ार के भी मनाज़र दिखाऊँगा। और सबसे पहले सब नाजरीन को जुम्मा मुबारक हो। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान और दुनिया भर में हमें देखने वाले सबको जुम्मा मुबारक हो। और दुआ करते हैं अल्लाह पाक इस जुम्मा मुबारक के सदके उम्मत मोहम्मदिया पर अपना खुसूसी फजल करम अता फरमान। और जितने भी मुसलमान बीमार हैं उनको सेहत अता फरमान और सब पर अपना खुसूसी फजल करम अता फरमान। जी नाज़रीन, देख सकते हैं जहाँ तक जो एरिया है sehore का है, इससे आगे शुरू हो जाएगा रुकनाबाद शरीफ और रुकनाबाद से आगे फिर गाला बाज़ार से आगे फिर khuiratta मेन सिटी शुरू हो जाएगा। तो sehore तक बारिश तेज़ जारी थी और आगे हम आए और यहाँ बारिश हल्की हल्की हो गई है। और जो बारिश है वो पिछले इलाके में बहुत तेज़ लगी हुई है, जो पहाड़ी बेल्ट है। तो बाज़ार khuiratta मेन शहर में बारिश बहुत कम है, अभी हल्की हल्की लगी हुई है। मज़ीद चलते हैं आगे की तरफ और आपको बाज़ार के भी मनाज़र दिखाऊंगा और बारिश के भी। देखते हैं बारिश आगे स्लो होती है या तेज़। मज़ीद आगे चल कर आपको बताएंगे। नाज़रीन, अब मैं आपको गाला बाज़ार के मनाज़र दिखाऊंगा। ये छोटा सा बाज़ार है khuiratta सिटी का, गाला बाज़ार। क्या करें गाला बाज़ार के मनाज़र। आज जुम्मा मुबारक है, जुम्मा मुबारक में छुट्टी होती है सब दुकानदारों को और जनरल स्टोर, किराना, मेडिकल स्टोर, हॉस्पिटल वगैरह खुले रहते हैं, बाकी सब बाज़ार बंद होता है। तो ये गाला बाज़ार के मनाज़र हैं। ये तो नाज़रीन, अब मैं khuiratta बाज़ार में इंटर हो गया हूँ और khuiratta बाज़ार के मनाज़र दिखाऊँगा। बारिश तो यहाँ पर नहीं है।
पर अगर आप आते हैं khuiratta बाईपास रोड पर तो हर तरह का आपको खाना भी मिलेगा। नीचे शनिवारी होटल भी है और ये बार एंड बाइट भी। बाकी मनाज़र चेक करें।